तो दोस्तों आज मैं आपको टॉप 35 साउंड इफेक्ट के बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ, जो कि आप अपने टिकटॉक वीडियोस के अंदर डाल के यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और आपने टिकटॉक पे बहुत सारे वीडियोस देखा होगा जिनके अंदर यहाँ पे अलग अलग साउंड, जैसे कि यहाँ पे फनी वीडियो के अंदर यहाँ पे साउंड होता है, सैड वीडियो के अंदर यहाँ पे दोस्तों साउंड होता है दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों आपने अभी तो देखा होगा ट्रेंड चल रहा है दोस्तों गन शॉट वाला। अंकल जी थोड़ा दिमाग थोड़ी गिटिया में है क्या? कुड़ी कह रही सी मैंने प्यार कर दिया, मैं कह रही हूं मेरे लिए वो सब कुछ है। तू बीच में क्या लगाने वाला कौन? कोई रोड साइड रोमिया नहीं है मैं। यानी कि यहाँ पे गन से यहाँ पे गोली मारी जाती है और यहाँ पे जो आवाज़ आती है दोस्तों वो साउंड इफेक्ट है। और इसके बाद यहाँ पे सरप्राइज सस्पेंस जो होता है दोस्तों, फिर इसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो थप्पड़ लगाते हैं उसके बाद जो साउंड इफेक्ट आता है वो सारा वो साउंड आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे मैंने टॉप 35 यहाँ पे अच्छे वाले यहाँ पे दोस्तों साउंड आपके लिए मैं यहाँ पे लाया हूँ दोस्तों। तो आप अपनी वीडियोज़ के अंदर यहाँ पे डाल के बहुत ही अच्छी यहाँ पे टिकटॉक वीडियो को बना सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे वीडियो के लास्ट में आपको बताऊँगा कि एक ही क्लिक के अंदर कैसे आप 35 जो यहाँ पे मैं बताने वाला साउंड इफेक्ट वो एक ही क्लिक के अंदर आप डाउनलोड कर सकते हैं। वो वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है सली जला और टेक्निकल सली यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Run. Oh no. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया टॉप 35 साउंड इफेक्ट, जो कि आप अपने टिकटॉक वीडियोस के अंदर यहाँ पे डाल के काफ़ी अच्छे यहाँ पे अपने टिकटॉक वीडियो को बना सकते हैं, चाहे वो सैड हो, फनी हो, जो भी हो। तो यहाँ पे दोस्तों बात आती है इसको डाउनलोड कैसे करना है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में आपको एक लिंक मिल जाएंगे, तो उस लिंक पर जाके आप ये 35 साउंड इफेक्ट को यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। और जो कि मैंने आपको यहाँ पर जो भी बताया वो सारा वो साउंड आपको एक ही MP3 के अंदर आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। तो आप अपने टिकटॉक वीडियोज़ को वो वीडियो के अंदर यहाँ पे ये डाल के आप काफ़ी अच्छे यहाँ पे बना सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो यहाँ पे मैं बनाने वाला हूँ, जो कि अगर आप
अपने टिकटॉक वीडियो के अंदर कैसे यहाँ पे दोस्तों साउंड है वो कैसे मैच करें, यानी कि आपका जो वीडियो शॉट आपने लिया है उसके अंदर यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे दोस्तों आप सॉन्ग डालना चाहते हैं, बीच में यहाँ पे साउंड इफेक्ट डालना चाहते हैं, लास्ट में कुछ अलग डालना चाहते हैं, तो सबको मैच कैसे करते हो, कैसे उसको वीडियो बनाना है, उसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ। तो आपने अभी तक मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और साइड में बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो आगे वीडियो आएंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना और इस वीडियो में कोई सवाल है सुझाव हो तो नीचे कमेंट जरूर करना, मैं सब्सक्राइब जरूर दूंगा। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साइड में बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि मैं हर आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। तो बस फ्रेंड, मिलते हैं अगली वीडियो में।